तो हेलो दोस्तों, जैसा कि आप देख रहे हो बिल्कुल सारे लेबर तैयार हैं और मशीन भी चल चुकी है। अब कंक्रीट आने ही वाली है लेंटर पे। तो मेरे भाई एक जानकारी मैं आपको और दूं कि जो लेंटर है हमारा वो आधा से थोड़ा सा कम हिस्सा डाउन है, आगे आगे का, और पीछे का ऊंचा है 3.5 फुट 4 फुट के करीब। और मेरे भाई अब ना हमारे 3 मंजिल का टारगेट था, बहुत जल्दी लेंटर घेर देंगे हम, क्योंकि अब हमें दीवार नहीं लगानी, सिर्फ दूसरी दीवार काटनी है, कॉलम फंसाना है, कॉलम भरना है और सीधे लेंटर पे। ठीक है मेरे भाई। तो मेरी वीडियो अगर आप लोगों को पसंद आती है, अगर मेरा काम पसंद आता है, तो मेरे वीडियो को लाइक और मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करना।